ये बच्चा जैसे ही जन्म लेता है वो हवा में उड़ने लगता है। माँ ने गर्भनाल को पकड़ा और उसे नीचे उतारा। जब बच्चे को घर लाया गया तो दादी ने देखा उसका पोता छत में जाकर चिपक गया है। इसलिए फिर बच्चे की माँ ने छत में गद्दे लगा दिए जिससे बच्चे को चोट ना पहुँचे। अब लड़का 10 साल का हो गया जिससे उसे बाहर की दुनिया में घूमने का मन हुआ। लेकिन बाहर जाने से पहले माँ ने लड़के के कपड़ों में लोहे के टुकड़े डाल दिए जिससे वो हवे में ना उड़ सके। माँ पहली बार अपने बेटे को घुमाने लाई थी। लड़के की माँ वाइन की शॉप में जॉब करती थी। लड़का घर जाते वक्त एक लड़की से टकरा गया। लड़की से माफी मांगकर लड़का उसे घर छोड़ने जाता है, लेकिन लोहे के वजन से लड़का थक जाता है, इसलिए वो लोहे को निकालकर फेंक देता है। जब वो घर पहुंचे तो लड़का उसे बोतल देने से मना कर देता है, लेकिन लड़की लड़के से बोतल छीनने लगती है जिससे लड़के का वजन कम हुआ और वो हवे में उड़ गया। लड़की ने जल्दी से लड़के को पकड़ के नीचे उतारा और लड़का वापस से उड़ ना जाए इसीलिए लड़की ने उसे गले लगा लिया। दोनों अच्छे दोस्त बन गए। 10 साल बीता, लड़का बड़ा हुआ और वो एक सर्कस में काम करने लगा। हवे में उड़ने की पावर से वो बड़ी बड़ी बिल्डिंग में सफाई कर देता और फिर शाम को अपनी बचपन की दोस्त के साथ घूमने निकल जाता।